हराटे हराटे हराटे। आइए ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों कुछ लोग सोते हुए बहुत ज़्यादा खर्राटे लेते हैं। कुछ लोगों में खर्राटों की बड़ी वजह उनके मुंह में नरम तालू का थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाना होता है। जब हम बिल्कुल सीधे सोते हैं तो ये नरम तालू हमारी सांस वाली नाली में लटक जाता है, जिससे सांस की नाली तंग हो जाती है। इस दौरान जब हम सांस लेते हैं तो हवा नरम तालू को छूती हुई आती है, जिससे नरम तालू में वाइब्रेशन पैदा होती है और इसी वाइब्रेशन से पैदा होने वाली आवाज़ को हम खर्राटे कहते हैं।